हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम आपके लिए लाए हैं राधा नाम की सबसे बेहतरीन आई लव यू शायरी। अगर शायरी का एक लाइन भी पसंद है दोस्तों तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, हम शायरी को स्टार्ट करते हैं। खुदा से तुम्हारी खुशियाँ मांगता हूँ, खुदा से तुम्हारी खुशियाँ मांगता हूँ, इबादत में तुम्हारी हंसी मांगता हूँ। सोच रहा हूँ तुमसे मांगू तो क्या मांगू, सोच रहा हूँ तुमसे मांगू तो क्या मांगू। चलो तुमसे उम्र भर का प्यार मांगता हूँ, चलो तुमसे उम्र भर का प्यार मांगता हूँ।